हाय हेलो नमस्कार फ्रेंड्स जय जगन्नाथ। आज वीडियो बहुत ही इनफॉर्मेटिव हबार अच्छी कहीं आग को आगामी किसी दिन पर जटणी गणेश पूजा आसुअछि। तो समस्ते जानते जटणी गणेश पूजा ओडिशा रे पूरा फेमस। तो गतकाली सांग मैंने जटणी लाइट एंड साउंड एसोसिएशन रो मीटिंग होता तो से मते इनवाइट करते। तो से समस्त को सार मानक मत मोर धन्यवाद। कौन मीटिंग रे हैला कौन आलोचना हैला से विषय आपण मानक सब जनइबी कि पूर्व मुझे कहूँ चाहूँगी जे जहाँ भी मीटिंग रे आलोचना होती जे बेस एतिक लगे टॉप एतिक लगे सेटा एबे जाई कार्यकारी है ना कारण से मैंने फास्ट थाना रे भारप्राप्त अधिकारी माननीय महोदय सह फास्ट कथबार्ता हेबे आलोचना हेबे तांको निवेदन करेंगे तापर से मैंने जहाँ ऑर्डर देबे जे ऑर्डर मिलिबो जहाँ बेस लगे साउंड लिमिट रहिबो तापर जाइकी कार्यकारी हबो। तो सेटा पर जना पड़िबो एबे जाई पूरा फाइनल है नाही। तो फ्रेंड्स डेरी न करी वीडियो को चलतु कंटिन्यू करवा कौन सब मीटिंग रे आलोचना होती से सब चलतु देखा। सो लेट्स गाइस। DJ OMX सो फाइनाली फ्रेंड्स आसिक मु पहुंची जाइए जोटि की जटणी डीजे एसोसिएशन मीटिंग होची जोटि की जटियाणी मंदिर पात्रपड़ारे अच्छी। तो चलतु देखिए कौन मीटिंग रे होची ता पूर्व माँ को फास्ट दर्शन करनवा माँ को किसी आशीर्वाद नहीं जावा तापर वीडियो रे आगु बढ़िया। तो सांग मैंने मो सहित रही था वीडियो को लास्ट जाए देखु कौन होची कौन नहीं जटणी गणेश पूजा रे कौन हम कौन नहीं से विषय रे सब आपन को डिटेल्स देवी। तो मो सहित रही था। तो फ्रेंड्स फाइनाली आज जटणी एसोसिएशन रो मीटिंग चलची जटणी लाइट साउंड रो। तो आज जटियाणी मंदिर ठी आज मीटिंग होची। तो सार मान को बहुत बहुत धन्यवाद देवी जे मते आज इनवाइट करछंती सेति सार धन्यवाद। आउ आज मीटिंग रे कथार्ता हेबे जे सब डिस्कशन हबो माने जटणी गणेश पूजा पई कोन केमती नियम चलिबो कोन ता विषय रे सारंटू चलंतु जानिबा किछ। सर नमस्कार सर। सर आपनको नाटा सर कहबे? चंद्र बेहरा। आज्ञा आपन सर बाबू डीजे नाम रे आज्ञा परिचित। आपन सर माने ए जो आज मीटिंग होउची ता विषय सर किछि कहंतु। जटणी लाइट एंड साउंड प्रमुख प्रेसिडेंट आज्ञा बाबू भाईना संजू भाईना से रहिले सेक्रेटरी किंतु रहिला हमर गतिस्वर डीजे से रहिला हमर कैशियर आमे प्राय मिठी हमर 30 रु 35 डीजे एकत्रित होइछु। आज्ञा एकत्रित जो होइछु हमर भितरे हमर रूल रेगुलेशन रहिला
ଆମର ଟୋଟାଲ ଗଣେଶ ପୂଜା ପାଇଁ ଯେଉଁ ଭସାଣି ରହିଲା ଗଣେଶ ପୂଜା ଭସାଣି ପାଇଁ ରହିଲା 8ଟି ବକ୍ସ ରହିଲା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ 8ଟି ବକ୍ସରେ ଆମେ ସାଉଣ୍ଡ ପ୍ରଦୂଷଣ କରିବୁ ଆଜ୍ଞା ତା ଭିତରେ ବାହାର ପାଇଁ 4ଟି ରହିଲା 4ଟି ବକ୍ସ ରହିଲା ଏଇ ନିୟମରେ ଆମେ ଆଜ୍ଞା ଯାହା ପ୍ରସେସନଟା ସାର୍ ମାନେ 8ଟି ବସ୍ ଯୋଉ ଗଣେଶ ପୂଜା ପାଇଁ କହିଲେ ମାନେ 4 ବେସ୍ 4 ଟପ୍ ନା କଣ ସେଟା ସେଟା ରହିଲା 4 ବସ୍ 4 ଟପ୍ ଆଉ ବାହାଘର ପାଇଁ ଯୋଉଟା 2 ବେସ୍ 2 ଟପ୍ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ସାର୍ ନମସ୍କାର ସାର୍ ଆପଣ ସେକ୍ରେଟାରୀ ହିସାବରେ ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଆଉ ମତାମତ କିଛି ଜଣାନ୍ତୁ ସାର୍ ମୋ ନାଁ ହେଲା ସଞ୍ଜୟ କୁମାର ପ୍ରହରାଜ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଥାନା ଛକ ଜଟଣୀ ଆମର ଆଡ୍ରେସ୍ ମୋର ଦଶଭୁଜା ମ୍ୟୁଜିକାଲ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କର ମାନେ ନିୟମ ଉପରେ କିଛି ମତାମତ ଦିଅନ୍ତୁ ଗଣେଶ ପୂଜା ପାଇଁ ଆଗକୁ କେମିତି କ'ଣ ସୁରୁଖୁରୁରେ କାମ ହବ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ସବୁ ଠିକଠାକରେ ହବ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜି ଯେଉଁ ବୈଠକ ଆମର ଜଟିଆଣୀ ମନ୍ଦିର ପ୍ରାଙ୍ଗଣରେ ହେଲା ଆମେ ଏଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ନିୟମ କରିଛୁ ବାହାଘର ପାଇଁ 2 ଟପ୍ 2 ବେସ୍ ଆଜ୍ଞା ଗଣେଶ ପୂଜା ଯେଉଁ ଗଣେଶ ପୂଜା ଆମ ଜଟଣୀ ହେଉଛି ଫେମସ୍ ଗଣେଶ ପୂଜା ପାଇଁ ଆମେ ରଖିଛୁ କ'ଣ 4 ଟପ୍ 4 ବେସ୍ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ନିୟମ ରଖିଛୁ କେବଳ ହିଁ ଗଣେଶ ପୂଜା ପାଇଁ ଆଜ୍ଞା ଆଉ ବାହାଘର ପାଇଁ 2 ଟପ୍ 2 ବେସ୍ ଆଉ ଆମେ ବି ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁ ସବୁ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟର ଭାଇମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ଆମର ଏଇ ଗଣେଶ ପୂଜାକୁ ସମସ୍ତେ ସେଇ ଆମରି ନିୟମ ମାନିକି ଆସନ୍ତୁ ହେଲେ ଆମର ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ସଂସ୍ଥାଟି ଚାଲିଥିବ କାହିଁକି ନା ଆମର ଏଇଟା କମିଶନେଟ୍ ଏରିଆରେ ଯାଉଛି ଆଜ୍ଞା ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ସମସ୍ତେ ଏଥରକ ମାନେ ନିୟମ ମାନିକି ହିଁ ସମସ୍ତେ ଇଏ କରିବେ ତ ସବୁ ମୋର ଗୋଟିଏ ଅନୁରୋଧ ସବୁ ଯେତେ ବି ଲାଇଟ୍ ସାଉଣ୍ଡ ଡିଜେ ଅଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ ତ ସମସ୍ତେ ସବୁଠାରୁ ନିୟମ ମାନିକି ସମସ୍ତେ କାର୍ଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ ଭାଇ ଭଳିଆ ସମସ୍ତେ ରହିବେ କିଛି ବି ଅସୁବିଧା କାହାର ହବନି ତ ଏତିକି ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ମୋର तो फ्रेंड्स एबे माने भाइस प्रेसिडेंट भी अछन हम जटणी डीजे एसोसिएशन लाइट साउंड रो तो तांकोटर कोन निष्पत्ति सेटा जानिबा चलन सर नमस्कार सर आपनकर परिचयटा दियंतु आ जो निष्पत्ति निया आज ता विषय किछि जणांतु सर नमस्कार समस्त को मु जितेंद्र साहू भाइस प्रेसिडेंट आपन को एतिकी जणिया दे जाउछि जे हमर जटणी रे सबुठो फेमस होउछि गणेश पूजा आमे जटियाणी कठी बसी मीटिंग रे या पास हैला जे हमर 4टी बेस 4टी टॉप लागिवो भसाणी पई आपण माने आईन भांगदु नाही समस्तिंग व्यापार उपरे हांपर होउछि आपण माने समस्ते आमे एकाठी हेले ए बिजनेस टाकू बहुत दिन दृढ़ करि परिबा नमस्कार एति कहि कि रहउछि जय जगन्नाथ धन्यवाद जय जगन्नाथ जटनी लाइट साउंड एसोसिएशन मेंबर प्रेसिडेंट सेक्रेटरी वाइस प्रेसिडेंट समस्त बैठक में आज जटनी प्रांगण में आम निष्पत्ति निगला पूर्व अनुसार विवाह व्रत घर अनुष्ठान में 2 बेस 2 टॉप प्रोग्राम करा गणेश पूजा जेहेतु जटनी आम गणेश पूजा प्रोग्राम भलरे कराए 4 बेस 4 टॉप निया थाना मेडिकल कौन सी स्कूल आमर PicsArt युड़िक पाखे साउंड पास करने समय साउंड कम करा आम लिमिट अनुसार साउंड प्रोग्राम करूँ समस्त भाईचारा हिसाब से प्रोग्राम करवा ये रोचे जय जगन्नाथ।